श्री राघवेंद्राय नमः। प्रकृति की का अनुपम भेंट है मैना। मैना से आप ज़िंदगी में बहुत कुछ सीख सकते हैं। प्यार और सौंदर्य का प्रतीक है। लव एंड डेडिकेशन यू शुड लर्न फ्रॉम मैना। मैना इज द बर्ड which gives you good feeling. If मैना is in pair, or if मैना is eating the grains from your house, you will learn lot of from मैना. मैना को प्यार करो. Dear kids, please see मैना. How are their friends? How do they live? How do they love?